हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे फिर से एक बार। और आज हम करने वाले पीसी बिल्ड जो कि होने वाला है 50,000 के अंदर अंदर। एक अच्छा पीसी बिल्ड है जो कि आप इसमें मिनिमम 1080p हाई लेवल की गेमिंग भी कर सकते हो और 4K लेवल की वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो और 4K लेवल की थोड़ी बहुत गेमिंग भी कर सकते हो, जो कि ये 50,000 के अंदर आने वाला बेस्ट पीसी बिल्ड मैं आपको बताने वाला हूँ। जो कि यहाँ पे हमने प्राइस भी लिख के रखे हैं, प्रोसेसर और सब क्या। तो हम इससे जानते हैं क्या क्या चीज़ें इसमें हम यूज़ करने वाला है आज के जो पीसी बिल्ड होने वाला हमारा। तो चलते हैं हमारा पीसी बिल्ड। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ पीसी बिल्ड रिलेटेड। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं हम हमारे जो मैं पार्ट्स यूज़ करने वाला हूँ उसकी तरफ। तो सबसे पहले हम जो यूज़ करने वाले हैं वो प्रोसेसर है। वो प्रोसेसर ले रहे हैं इंटेल i5 12th जनरेशन का, जिसके अंदर हमें मिल जाता है 6 कोर और 12 थ्रेड। और इसकी जो 4.4 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड है। और ये प्रोसेसर है जो DDR5 और DDR4 दोनों मदरबोर्ड को सपोर्ट करता है। और ये 18 MP कैश के साथ आता है। इसका प्राइस जो करीबन 13,000 के प्राइस बता रहा है। ये अमेज़ॉन पे है, ऑफलाइन पे आप जाके देख सकते हो तो मिल जाएगा, क्योंकि ये एफ प्रोसेसर है। इसके अंदर हमें ग्राफिक कार्ड नहीं मिलता तो हमें ग्राफिक कार्ड अलग से लगाना पड़ेगा। और हमारे बजट के हिसाब से बहुत अच्छा प्रोसेसर है। हम देखें तो हमारे हिसाब से ये वीडियो एडिटिंग भी करवा देगा हमें और गेमिंग भी करवा देगा और लाइव स्ट्रीम भी करवा देगा। गेमिंग की कोई दिक्कत नहीं देगा। ये DDR5 और 4 दोनों सपोर्ट करना, शायद आप अपग्रेड करना चाहते हैं मदरबोर्ड को तो भी ये काम कर सकता है ये। तो नेक्स्ट हम देखते हैं हमारा मदरबोर्ड। तो हमें मदरबोर्ड इसमें बजट में रहते हुए हमने लिया है ये मदरबोर्ड MSI की तरफ से आने वाला उनका मदरबोर्ड लिया है, जो कि हमारे बजट के हिसाब से बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। कि इसमें DDR4 रैम सपोर्ट करती है 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक की। तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम 2 रैम लगा के 16 GB तक भी जा सकते हैं। हमारी बेसिक जो नीड है वो हमें कंप्लीट करवा देगा ये मदरबोर्ड। और ये 7,000 के अंदर अंदर आता है, तो हमने ये लिया है MSI की तरफ से आने वाला H610। इसके अंदर M.2 को भी स्लॉट है, तो हमें वो भी दिक्कत नहीं आएगा। इसके अंदर HDMI VGA सपोर्ट मिल जाता है, तो हमारी जो बेसिक नीड है वो फुलफिल करवा देगा। तो हमें इसलिए हमने ये लिया है। और नेक्स्ट हम इसका प्राइस है 7,000। नेक्स्ट हम देखते हैं, हमने ग्राफिक कार्ड लिया है। इस पार्ट का जो इस पीसी बिल्ड का जो मेन जो चीज़ है वो है हमारी ग्राफिक कार्ड। तो हमने ग्राफिक कार्ड हमने जो लिया है वो लिया है Inno3D की तरफ से आने वाला 3050 ग्राफिक कार्ड DDR6 8GB वाला वेरिएंट लिया है, जो उसकी प्राइस चल रही है 21,240 रुपये। हमारे बजट को देखते हुए बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, 8GB वाला है। गैलेक्सी का भी आता है, इसका भी आता है। अभी प्राइस कम हुए हैं इसके, तो हमने ये ऑफर किया है। शायद अभी डील आएगी तो शायद उसमें भी ये प्राइस कम हो जाए, 20,000 के करीब आ जाए। तो हमने ये मदरबोर्ड ये ग्राफिक कार्ड लिया है हमारे बजट के देखते हुए। ये आराम से आपको 1080p गेमिंग करवा देगा हाई, और वीडियो एडिटिंग है वो भी अच्छी तरह से करवा देगा, स्ट्रीमिंग भी करवा देगा। तो आगे हम बढ़ते हैं। हमने ली है वो ये ली है 240 GB की SSD। अब थोड़ा बजट है 1,000 रुपये, तो आप डाल के 500 GB भी कर सकते हैं SSD। तो हमने ये ली है सीगेट की तरफ से हमें 240 GB की SSD ली है। कुछ 1,400 रुपये में आते हैं, थोड़ा बहुत पैसा बढ़ा के आप 500 GB भी ले सकते हैं हार्ड डिस्क। तो हमने ये ली है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं रैम की। तो रैम हमने यूज़ की है जिसकी की तरफ से आने वाला रिप्सॉप, जो कि हमने सिंगल स्ट्रिक ली है 8GB वाली 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली। तो क्योंकि हमारा मदरबोर्ड भी वही सपोर्ट करता है, DDR4 वाला है। आप DDR5 भी ले सकते हो मदरबोर्ड और रैम भी। तो उसमें हमारा बजट जो है थोड़ा हाई हो जाएगा, तो इसलिए हमने यही यूज़ की है अभी रैम। और आगे जाकर आप अपडेट करना चाहते हो तो आप अपडेट भी कर सकते हैं, 2 रैम लगा सकते हो, तो आपका परफॉर्मेंस है थोड़ा अच्छा हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं हमारे पावर सप्लाई की। तो हमने अभी ये ली है एनटेक की तरफ से आने वाली उनकी कैबिनेट पावर सप्लाई, जो 500 वोट की हमारे जो नीड है उसके हिसाब से बहुत अच्छी है। और ये 2,000 के करीब हमें मिल जाती है, तो दिक्कत नहीं। आप अपग्रेड करना चाहते हो तो अपग्रेड भी कर सकते हो। उन्हें ये यूज़ की है। तो हमारे बजट को देखते हुए यह 50,000 के अंदर देखते हुए ये बेस्ट लगी, तो इसने मेरे सजेस्ट किया है। तो आप आगे जाकर चेंज भी करवा सकते हैं ये पावर सप्लाई। और नेक्स्ट जो हम बात करें कैबिनेट,
ये हमने ली है जेब्रॉनिक की तरफ से वाली कैबिनेट, एकदम वाइट कलर की। पीछे हमें एक RGB फैन भी मिल जाता है ऐसा, ये पीछे। और आगे पूरी इस तरह की कैबिनेट आएगी वैसे वाइट कलर की। आगे भी आपको फैन मिल जाए, आप कर सकते हैं। राउटर या SSD स्लॉट है, ये ऊपर RGB का है स्लॉट। और आगे आपको इस तरह की कुछ स्ट्रिप मिल जाएगी, आगे आप ऐसा लुक आएगा आगे से। तो हमारा जो PC बिल है वो 50,000 के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। वैसे देख रहे हो 49,35 में हो रहा है, तो 1,000 रुपये बच रहे हैं। तो इसकी जगह आप 1,000 रुपये डाल के या तो SSD आप डाल सकते हो, या तो आप रैम नहीं तो SSD बढ़वा लो, और या तो पावर सप्लाई या कोई अच्छा कैबिनेट भी ले सकते हो। और यही था मेरा वीडियो, जो 50,000 के अंदर आपको बेस्ट PC बिल बना के देगा। और आप ऐसा है तो इसका जो एक वीडियो सर्च कर लेना यूट्यूब पे, i5 12th जनरेशन और 3050 RGB वाला। तो वहाँ पे आपको वीडियो पे गेमिंग परफॉर्मेंस मिल जाएगी पूरी, कैसा ये वीडियो परफॉर्मेंस मतलब ये जो PC बिल है वो कैसा परफॉर्मेंस करके देगा। वीडियो एडिटिंग है और गेमिंग है, उसमें बहुत अच्छा देगा परफॉर्मेंस, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। साथ में आप स्ट्रीम भी कर सकते हो लाइव, दिक्कत नहीं होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लेना, ताकि आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।